हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे आयुर्वेदिक काढ़ा जो हमारी इम्यूनिटी को मजबूत बनाता है। क्योंकि हम सब जानते हैं कि कोरोना महामारी काफ़ी फैली हुई है। कोरोना उन लोगों को होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं जिनकी इम्यूनिटी कमज़ोर होती है। यह सर्दी खांसी की समस्या को भी दूर करता है। मैं यहाँ 4 कप काढ़ा बना रही हूँ, तो चलिए बनाते हैं काढ़ा। उसके लिए हमें चाहिए 2 छोटे टुकड़े अदरक के, हाफ टेबल स्पून काली मिर्च, हाफ टेबल स्पून लौंग, 2 चम्मच अजवाइन, 10 पत्ते तुलसी के, 1 टेबल स्पून हल्दी, 8 कप पानी। क्योंकि हम 4 कप काढ़ा बनाएंगे तो हमें दुगना पानी लेना है। अब एक बर्तन लेंगे, उसमें डालेंगे हम पानी, इसे हम गर्म करेंगे। अब हम इसमें सारे इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। इन सब इंग्रेडिएंट्स में बहुत से विटामिन्स, मिनरल्स और एंटीबायोटिक गुण होते हैं जो हमें बहुत सी बीमारियों से बचाते हैं। अब हम इसे एक स्पून से मिक्स करेंगे और इसे 20 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर उबालेंगे। यह काढ़ा मैं हमेशा अपने घर में बनाती हूँ और मेरे परिवार को इससे बहुत फ़ायदा हुआ है। आप इसे हफ्ते में 2 दिन पिएं, क्योंकि ज़्यादा पीना शरीर के लिए नुकसानदेह हो सकता है। और कोशिश करें इसे सोने से पहले पिएं, क्योंकि रात में इसे पीने से इसके बहुत ज़्यादा फायदे होते हैं। 20 मिनट बाद हमारा काढ़ा उबलकर आधा रह जाएगा। अब हमारा काढ़ा पीने के लिए बिल्कुल तैयार है। अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे एक बर्तन में छान लेंगे। इसे आप शहद डालकर, नींबू डालकर भी पी सकते हैं। 1 साल से ऊपर के बच्चों को 2 चम्मच ही पिलाएं। तो दोस्तों, अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाते रहिए और इसे हफ्ते में 2 बार जरूर पिए। ये आपको बहुत फ़ायदा देगा। दोस्तों, अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, स्टे हेल्दी।